हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम लोग एक्सप्लोर करने जा रहे हैं मुंबई का सबसे सस्ता चिपेट मार्केट पेट शॉप। हम वहाँ पे जा रहे हैं जो कि मुंबई CST में लोकेटेड है। तो क्रॉफर्ड मार्केट और से काम है उनका, तो हम उधर जाने वाले हैं। आगे का बेटा आप गाइस ब्यूटी बाजार है, देखो इधर से सीधा सीधा जाने का ये मेन रोड पे। इतना मसाले दीजिए और फिर सीधा सीधा जाने का।